press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Adda 247. Bell icon dabaiye, Adda 247 ki sari notifications paiye. Adda 247, government job in your pocket. Hello friends, this is the second part of Science Reporter Analysis. In the first part, we have already covered the important news from astronomy and space. And in this section, we are going to cover matter energy and your new species discovered absolutely, and also the orbituary section. In the last part, we also did the important biotechnology discoveries across the year 2017. So if you have not watched the first part, then please do watch it first, and then you can come back to this part where we have discussed the rest. Okay, so let us start with the first thing in the matter and energy section. As you can see this image, this is a box in which what is actually happening is water is being pulled out from thin air. Can you imagine that water is being taken out from air? So as it reads fresh water out of thin air. So now we can take out water from thin air also. And what is the name of this device? It is solar powered harvester. So it is powered by the sun energy, that is solar powered harvester, as in the sense that it can, by using it, we can harvest water. Now look at this metal organic framework or MOF. So the material with which it is made is basically zirconium metal and some adipic acid, and these things binds the water vapor, and this water vapor is then converted into water. So how much water can we generate by using this? We can generate 2.8 liters of water in 12 hours. And who has discovered it? It has been discovered by MIT and University of California. So let us come to the screen once. What is it actually? With this image, what we have is water can be pulled out of thin air, and the name of the device is solar power harvester. Now let us come to the second thing, that is hydrogen turned into metal. So let us look at what is this whole process. The Howard University in Cambridge, Massachusetts, what they have done is two pieces of diamond, in two tips of diamond or between two tips of diamond, they have placed this hydrogen gas, and on applying pressure, this hydrogen gas have converted into metal. So let us come to the screen once. What happens? So what happens is when two pieces of diamond are there, one is in the first and second, there is another piece of diamond, and between two pieces of diamond, if we place one hydrogen or if we place hydrogen gas, then this anvil pressure, this high pressure can convert that hydrogen into some kind of a metal. Now let us come back to the third thing that we have. It is clean and cheap fuel for air. So the researchers from Cardiff University, UK, they have discovered a new method by which they can produce methanol from methane. Now, what is the use of methanol? If we are able to produce methanol from methane at very low temperatures, then this will be very efficient for fuel in vehicle. At present, how do we obtain methanol? It is produced by breaking down natural gas at very high temperature. But now we have ways by which we can do it at a cooler temperature, which will make it a cleaner source. Let us come back to the screen once. Ye kaha gaya hai ki hum methanol ko at present bahut zyada high temperature hone pe hi extract kar sakte hai. But in the coming future, hum methanol ko methane se normal temperatures pe bhi, cooler temperature pe bhi extract kar payenge. Fayda kya hoga? It will generate more clean fuel and it will also generate more of a green fuel. Hame pata hai ki abhi jo natural gas ka use ya fir jo natural fuel ka use hai, use badhana bahut zyada zaruri hai, because the resources are getting over day by day since resources are limited. So this is what is a new initiative for clean and
cheap air or cheap fuel. Let us come to the next image. As you can see, this is the image of a windmill, but this windmill appears to be in middle of some water source. So what it is? It is world's first floating wind farm. That is, it is in the floating condition or it is on your water source. Now, what is the name? The name is High Wind Project. The name is High Wind Project, and where it is built? In Scotland. So where is the world's first floating wind farm? Your answer will be in Scotland. Now, it consists of 5 turbines and it has the capacity to supply fuel or to supply power to 20,000 homes. Let us come back to the screen once. What is it saying? कि दुनिया का सबसे पहला ऐसा विंड फार्म, विंड हार्वेस्ट करने के लिए ऐसा विंड फार्म एस्टैब्लिश किया गया है जो कि तैरते हुए कंडीशन में है या फिर जो कि समुद्र के बीच में है. अब इसे किन्होंने बनाया है? दिस हैज बीन डन इन स्कॉटलैंड. स्कॉटलैंड में इसे बनाया गया है और नाम क्या है? द नेम इज हाई विंड प्रोजेक्ट. आप ऐसे याद रख सकते हो कि उड़ता हुआ प्रोजेक्ट या फिर हाई विंड प्रोजेक्ट. So with this, let us look at the next one from this section. The next one from this section, as you can see in the image, this is the image of a laser. And this one is till date, as we will focus on the image, and this one is till date the highest accuracy and the highest precision laser. And it has been discovered by which country? By Germany. And the name of the institute is National Metrology Institute of Germany. Now, this National Metrology Institute of Germany, in German language, it will be called as Physikalisches Technisches Bundesamt, or that is the German name. You do not need to require it. You do not require to mug it up. You just need to know that National Metrology Institute of Germany, these people, or they have made this world's sharpest laser developed with the most accurate, or you can say this one is the most accurate till date. So what is the news basically? कि दुनिया में जो सबसे sharpest, सबसे ज़्यादा accurate laser है, वो किसने discover किया है? वो Germany ने discover किया है. ठीक है. एंड द सेकेंड थिंग इज, इसका फायदा क्या होगा? दी यूज विल बी इन ऑप्टिकल क्लॉक्स. क्लॉक्स में टाइम मेंटेन करने के लिए, रेडियो एस्ट्रोनॉमी में या फिर प्रिसीजन स्पेक्ट्रोस्कोपी में इसका बहुत ज़्यादा यूज देखने को मिलेगा. तो एक बार हम स्लाइड में आएंगे और वापस एक बार रिविजन करेंगे मैटर एंड एनर्जी के वो सभी इम्पॉर्टेंट जो आपके हैपनिंग्स हुए 2017 में, उसे हम एक बार स्लाइड से रिवाइज करेंगे. सो लेट अस कम टू द फर्स्ट स्लाइड. Now, as you can see on the slide, it is basically about matter and energy section. And the first one is new invention sucks water out of thin air. जो हमने देखा था कि हवा से हमने water vapor को कैसे निकाल के पानी में convert किया. So that is the news. The second one is hydrogen metal. हाइड्रोजन टर्न्ड इनटू मेटल. जो हमने कहा था कि दो डायमंड टिप्स के बीच में हाइड्रोजन लगा के उसको एक डेफिनाइट प्रेशर में इस तरीके से कन्वर्ट किया कि हाइड्रोजन एक मेटल में कन्वर्ट हो गया. द नेक्स्ट थिंग इज चीप एंड क्लीन फ्यूल फ्रॉम एयर. दैट इज द एक्सट्रैक्शन ऑफ मीथेन. मीथेन को मिथेनॉल से नॉर्मल टेम्परेचर में एक्सट्रैक्ट करके एज तो इसका फायदा क्या होगा? वो एक चीप फ्यूल के तरह काम करेगा और वो एक क्लीनर फ्यूल होगा. जो नेक्स्ट है यहाँ पे, दैट इज योर वर्ल्ड्स फर्स्ट फ्लोटिंग विंड फार्म. जो कि हमने देखा कि फ्लोटिंग विंड फार्म पहला बनाया गया है. यू हैड ऑल्सो सीन द इमेज, जिसमें आपका नाम क्या है प्रोजेक्ट का? हाई विंड प्रोजेक्ट. साथ ही साथ ये कहाँ पे बनाया गया है? स्कॉटलैंड में बनाया गया है. इसमें टोटल 5 टर्बाइंस है और 20,000 होम्स में इलेक्ट्रिसिटी इसके वजह से जाएगा. और जो लास्ट इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि जर्मनी ने दुनिया का सबसे शार्पेस्ट लेज़र को डेवलप किया है. सो दीज आर द जिस्ट ऑफ ऑल द इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स फ्रॉम मैटर एंड एनर्जी सेक्शन. अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन को, जो कि है हेल्थ एंड मेडिसिन. ओके गाइज, सो लेट अस नाउ फोकस ऑन द हेल्थ एंड मेडिसिन सेक्शन. लुक एट दिस इमेज. And
what do you see in this image? Ye basically kya hai? It is a flexible bio glue for healing wounds. अब ग्लू क्या होता है? ग्लू होता है गम या फिर चिपकाने के लिए जो हम यूज करते हैं. बायो ग्लू क्या हो गया? मतलब इट इज अ नेचुरल गम और अ नेचुरल ग्लू. फायदा क्या होगा? टू हील वुंड्स. किसने बनाया है? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी पॉल्सन स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग एंड अप्लाइड साइंसेस ने इसे बनाया है. सो लेट मी टेल यू व्हाट इज इट बेसिकली. इट इज अ टफ एडहेसिव या फिर ये एक गोंद है और इस गोंद से क्या कर सकते हो आप, जिस तरीके से पेपर चिपकाने के लिए फेविकॉल डेंड्राइट एक्सेट्रा का यूज किया जाता है, उसी तरीके से ह्यूमन बॉडी के दो पार्ट्स को चिपकाने के लिए या फिर दो टिश्यूज को चिपकाने के लिए इस बायोलॉजिकल एडहेसिव का यूज किया जा सकता है. तो फायदा क्या होगा कि जो स्टिचिंग वगैरह करना पड़ता है बॉडी पार्ट्स में, आगे चल के शायद से सिलाई विलाई का जरूरत ना पड़े और डायरेक्टली हम बायो गोंद उसमें चिपका देंगे. सो इट इज अगेन अ नाइस इनिशिएटिव. Let us look at the next one. It is human antibodies that have been produced inside the laboratories. So, फिर lab के अंदर human antibodies को produce किया गया है. So, let us look what it is. कौन से university ने बनाया है? Francis Crick Institute, UK ने इसको बनाया है. और फायदा क्या होगा? Treating patient derived B cells with tiny nano particles. तो देखो ये जो नया antibodies है, ये जो इससे फायदा होगा जिन लोगों के अंदर patients में से B cells को derive करके इससे क्या होगा, जिन लोगों के अंदर किसी चीज़ की कमी है या फिर कुछ एंटीबॉडीज़ की कमी है उनको सप्लाई करने में मदद मिलेगा, पहला चीज़. दूसरा चीज़ जो उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, दैट इज़ जो आपके HIV इन्फेक्शन है. HIV हमें पता है इट इज़ एन इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम बेसिकली, और इसके अगेंस्ट कोई भी एंटीवायरस या फिर एंटीबॉडी अब तक बना नहीं है. बट ऐसा कहा गया है कि इस ह्यूमन एंटीबॉडी के थ्रू एंटी HIV एंटीबॉडीज भी बनाना पॉसिबल है और आगे चल के हो सकता है कि कैंसर को भी हम पूरी तरीके से ट्रीट कर पाए. ठीक है, तो दूसरा यहाँ पे एक बार जल्दी से स्क्रीन पे आ जाएंगे. इट इज़ बेसिकली ह्यूमन एंटीबॉडीज को लैब में डेवलप किया गया है. फायदा क्या है? नंबर वन, जिन लोगों जो आपका HIV का एंटीवायरस है उसे बनाने का एक फायदा मिलेगा, और नंबर टू, कैंसर को इन द लॉन्ग रन क्योर करने में मदद मिलेगा. देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पे क्या है. The next is new tool to repair DNA in embryos. Embryos मतलब आप जो आपका कोक होता है जिसके अंदर बच्चा पलता है, तो कोक के अंदर ही DNA को एडिट किया जा सकता है. ऐसा एक नया टूल यहाँ पे बना है. किसने डेवलप किया है? चाइनीज साइंटिस्ट्स. ओके, सो चाइनीज साइंटिस्ट हैव डेवलप्ड दिस न्यू टूल विच कैन एडिट द DNA इनसाइड द एम्ब्रायो. एक बार स्क्रीन पे आ जाएंगे हम. देखो दो चीजें हो सकता है. इफ द लेट अस कम टू द स्क्रीन वंस. इफ द बेबी इनसाइड द एम्ब्रायो, पेट के अंदर कोक के अंदर अगर बच्चे के जीन को एडिट किया जा सकता है, दो फायदे हैं, पॉजिटिव नेगेटिव. अगर हम पॉजिटिव एस्पेक्ट की बात करें तो अगर कोई जेनेटिक डिजीज है जो पेरेंट्स से बच्चे तक ट्रांसफर हो सकता है, तो इफ द चाइल्ड इज पोटेंशियल, और अगर चाइल्ड को हो सकता है कोई ऐसा डिजीज पेरेंट्स से बच्चे तक, देन दैट कैन बी रिमूव, दैट कैन बी एलिमिनेटेड. लेकिन ये तो पॉजिटिव हो गया. नेगेटिव क्या हो सकता है? फॉर एग्जांपल, अगर हम अभी सोसाइटी में देखें, इफ द जेंडर ऑफ द चाइल्ड इज डिटरमाइंड, देन स्टिल टुडे वी सी सम इलीगल अबॉर्शंस, राइट? तो उसी तरीके से एक एथनिकल क्वेश्चन यहाँ पे ये राइज हो जाता है, दैट इफ द चाइल्ड is created according to the parents' need, जैसा आप चाहते हो, for example ज़्यादा intelligent होना चाहिए, ज़्यादा सुंदर होना चाहिए, तो ये सब भी जीन modifications के साथ किया जा सकता है. So that is the thing that raise an ethical question in this case. Okay? तो इसे अगर हर कोई edit करने लग गया तो हो सकता है original जो human race में जो characteristics था वो धीरे धीरे eliminate हो जाए. Okay? So let us come to the next one. That is world's smallest pacemaker. आप इमेज में देख सकते हो कि जिस तरीके से एक मल्टीविटामिन कैप्सूल को हाथ में आप ऐसे पकड़ सकते हो, उसी तरीके से ये जो पेसमेकर है इसे भी हाथ में पकड़ा हुआ ये इमेज है. इफ वी कैन फोकस ऑन द इमेज वंस.
So as you can see that this is the world's smallest pacemaker, मतलब सबसे छोटा pacemaker. एक बार हम zoom करेंगे इस image में. So as you can see, this is the image of the world's smallest pacemaker. और इसका नाम क्या है? The name is Micra Transcatheter Pacing System, that is TPS. और इसे ऑलरेडी यूज किया जा चुका है यूएस के पेशेंट्स के अंदर, तो इसके लिए अभी लाइसेंस भी मिल चुका है. द साइज इज वेरी स्मॉल एज यू कैन सी इन दिस इमेज. फायदा क्या होगा? द बेनिफिट इज दैट इट इज लीडलेस एंड वायरलेस. इसका मतलब जिस तरीके से अभी जो पेसमेकर यूज होता है उसमें आपके वायर्स लगते हैं, उसमें आपका बैटरी वायर या फिर टू जेनरेट द पेसिंग, जो लब डब जो हार्ट बीट होता है उसे जेनरेट करने के लिए वायर के साथ होता है वो, ठीक है. दैट इज योर कार्डियक वायर. एक बार हम स्क्रीन पे आएंगे. वो वायर मतलब ऐसा नहीं कि इंसान के हार्ट में से आपका तार निकल रहा है, दैट इज योर बेसिकली कार्डियक वायर. ओके, लेकिन अगर हमने इस पेसमेकर को यूज करना स्टार्ट किया तो उसके साथ किसी भी वायर का जरूरत नहीं पड़ेगा. सो लेट अस कम टू द नेक्स्ट वन हियर. जो आप नेक्स्ट इमेज यहाँ पे देख रहे हैं, दैट इज ऑफ अ न्यू ह्यूमन ऑर्गेन बीइंग डिस्कवर्ड. एक नया ह्यूमन ऑर्गेन डिस्कवर किया गया है, विच इज द 79th ऑर्गेन, विच इज द 79th ऑर्गेन. और इसका नाम क्या है? मेसेंटरी. एंड मेसेंटरी इज अ न्यू ह्यूमन ऑर्गेन विच हैज बीन डिस्कवर्ड बाय द साइंटिस्ट ऑफ आयरलैंड. और ये कहाँ से कहाँ तक बॉडी पार्ट को कनेक्ट करता है? इट कनेक्ट्स द डाइजेस्टिव सिस्टम. इट कनेक्ट्स द डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब आपका डाइजेस्टिव, जो आपका स्टमक वगैरह हो गया उसी का ये एक हिस्सा है. और इंटेस्टाइन को एब्डोमिन के साथ कनेक्ट करेगा. एब्डोमिन मतलब आपका जो लोअर स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन को एब्डोमिन के साथ कनेक्ट करेगा. ऐसा ये एक नया ह्यूमन ऑर्गेन है. तो एक बार चलो हम जल्दी से स्लाइड में आते हैं और देख लेते हैं अब तक जो हमने हेल्थ एंड मेडिसिन सेक्शन में से देखा है उन सबका रिविजन. पहला क्या है? फ्लेक्सिबल बायोग्लू फॉर हीलिंग वंड्स. जिस तरीके से गोंद होता है, गम होता है, फेविकल होता है, दैट स्टिक्स टू पेजेस, राइट. ये क्या है? बायोग्लू है. तो ये क्या चिपकाएगा? ह्यूमन बॉडी पार्ट्स को चिपका सकता है या फिर टिश्यूज को चिपका सकता है. ओके, सो मे बी फ्यूचर प्रोस्पेक्ट क्या है इसका? मे बी इन द फ्यूचर हमें स्टिचिंग्स का जरूरत ना पड़े, हम बायोग्लू चिपकाए और टिश्यूज को जोड़ दें. इंटरनल वूंड्स जो होता है, जैसे कि इंटरनल ब्लीडिंग जो होता है, जो आपका डिजीजेस उसके वजह से होता है या फिर ब्रेन्स जो बेसिकली उसके वजह से ब्लीडिंग हो सकता है, तो उन सबको रोकने में भी मदद कर सकता है. नंबर टू, ह्यूमन एंटीबॉडीज प्रोड्यूस्ड इन लैब फॉर द फर्स्ट टाइम. ह्यूमन्स से एंटीबॉडीज को बनाया गया है बेसिकली. और फायदा क्या है? नंबर वन, HIV पेशेंट्स. नंबर टू, कैंसर. नेक्स्ट, न्यू टूल टू रिपेयर DNA इन एम्ब्रायोस. एम्ब्रायो के अंदर, कोक के अंदर ही DNA एडिटिंग पॉसिबल है. फायदा क्या है? अगर कोई बीमारी पेरेंट्स से बच्चों तक आ रहा है तो उसको हटाना. लॉस क्या है? तुम्हें जैसा बच्चा चाहिए तुम वैसा एडिट कर लोगे, तो इससे जो ह्यूमन रेस में जो डाइवर्सिटी है वो खत्म हो जाएगा. हर कोई एक जैसा सुपर टैलेंटेड, सुपर स्मार्ट वगैरह बनने लग सकता है. दैट रेजेस एन एथिकल क्वेश्चन. नेक्स्ट क्या है? वर्ल्ड स्मॉलेस्ट स्पेस मेकर. कोई कार्डियक तार नहीं, कुछ नहीं, बस ये एक कैप्सूल साइज का पेसमेकर है जो आप इस तरीके से अपने हाथ में पकड़ सकते हो. सो इट इज रियली वेरी स्मॉल विदाउट एनी वायर्स अटैच टू इट. तो इसीलिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है. नाम क्या है? TPS. जो लास्ट यहाँ पे है, दैट इज एक नया ह्यूमन ऑर्गन जो कि डाइजेस्टिव पार्ट का, डाइजेस्टिव सिस्टम का, जिसका हिस्सा आपका स्टमक है, इंटेस्टाइन्स है. सो डाइजेस्टिव सिस्टम का एक हिस्सा, एक नया ऑर्गन डिस्कवर हुआ है जिसका नाम क्या है? मेसेंटरी. मेसेंटरी किसको किससे कनेक्ट करता है? इंटेस्टाइन को एब्डोमिन से कनेक्ट करता है. बट मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ ह्यूमन ऑर्गन और इज अ ह्यूमन ऑर्गन, तो अब हमें पता है कि मेसेंटरी इज अ न्यू ह्यूमन ऑर्गन दैट हैज बीन डिस्कवर्ड. ठीक है, सो विथ दिस वी कम टू द एंड ऑफ हेल्थ एंड मेडिसिन सेक्शन. नाउ लेट अस प्रोसीड विद द कंप्यूटर एंड रोबोटिक्स सेक्शन. तो अब हम वापस से एक बार साइंस रिपोर्टर में आ जाएंगे.
And as you can see, the first one is world's first molecular robot. जो आपका मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी है उसने दुनिया का सबसे पहला मॉलिक्यूलर रोबोट को डिस्कवर किया है जो बहुत ही छोटा है. इट इज़ मिलियंथ टाइम ऑफ अ मिलीमीटर. इट इज़ दैट स्मॉल. इसमें सिर्फ 150 कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन एटम से इसको बनाया गया है. तो एक बार हम स्क्रीन पे आएंगे. इतना छोटा मॉलिक्यूलर रोबोट होने का फ़ायदा क्या है? मॉलिक्यूलर कार्गो बना सकता है. ह्यूमन बॉडी में अगर पूरी तरीके से ओपन ऑपरेशंस करने का ज़रूरत नहीं पड़े, अगर छोटे लेवल में सिर्फ मॉलिक्यूलर लेवल में अगर वो काम हो सकता है, सो दैट कैन बी डन. सो टू मेन इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ विल बी फॉर मेडिकल पर्पस एंड फॉर मैन्युफैक्चरिंग. बहुत ही छोटे स्केल का, बहुत ही छोटे लेवल का मैन्युफैक्चरिंग. ओके, लेट अस कम टू द नेक्स्ट वन. द नेक्स्ट वन इज वर्सियस, विच इज़ वर्ल्ड्स स्मॉलेस्ट सर्जिकल रोबोट. मतलब मॉलिक्यूलर रोबोट तो था, दुनिया का सबसे छोटा मॉलिक्यूलर रोबोट, ये क्या है? सर्जरी करने लायक सर्जिकल रोबोट है. दुनिया का सबसे छोटा सर्जिकल रोबोट जिसका नाम क्या है? वर्सियस. अब देखो इसका फायदा क्या होगा. ये एज यू कैन सी इन दिस इमेज, इसमें अगर हम एक आर्म लगा दें, इस आपको अभी इमेज दिखाया जाएगा, इसमें अगर हम एक आर्म लगा दें तो इस आर्म के मदद से, इस एक्स्ट्रा एडिशनल आर्म के मदद से वो फॉर एग्जांपल कान के अंदर हो गया, नाक के अंदर हो गया, छोटे छोटे लेवल में जो सर्जरी करना पड़ता है, जो ऑपरेशन करना पड़ता है, ये इस रोबोट के द्वारा किया जा सकेगा. ओके, सो व्हाट इज़ द नेम ऑफ वर्ल्ड स्मॉलेस्ट सर्जिकल रोबोट? वर्सियस. नेक्स्ट देखिए यहाँ पे वर्ल्ड्स फर्स्ट हाइब्रिड एरोबोट. दुनिया का सबसे पहला हाइब्रिड एरोबोट किस किस ने मिलके बनाया? इंडो रशिया का ये एक जॉइंट वेंचर है. और ये जो है, ये जो एरोबोट है, एरोबोट मतलब ये आपका लैंड पे भी चल सकता है, वाटर पे भी चल सकता है, स्नो पे भी चल सकता है एंड सैंड पे भी चल सकता है. सो इट इज़ एन एरोबोट. इट कैन रन एवरीवेयर, ये कहीं भी चल सकता है. कितने लोग इसमें बैठ सकेंगे? 10 पैसेंजर्स बैठ सकेगा और एक क्रू मेंबर इसमें बैठ सकेगा. सो एरोबोट इसका मतलब बोट भी है, समुंदर में भी जा सकता है, वाटर में भी जा सकता है, लैंड में भी जा सकता है, स्नो में भी जा सकता है, सैंड में भी जा सकता है, कहीं भी जा सकता है. इसीलिए एयर में भी जा सकता है, पानी में भी जा सकता है. दैट इज एन एरोबोट. नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट इमेज आप देख पा रहे हैं, दैट इज द फर्स्ट मेड इन इंडिया, द फर्स्ट मेड इन इंडिया इंडस्ट्रियल रोबोट, दैट इज योर ब्रावो. ये क्या है? टाटा ग्रुप ऑफ कंपनीज के द्वारा बनाया गया सबसे पहला मेड इन इंडिया, कंप्लीटली भारत के अंदर बनाया गया मेड इन इंडिया रोबोट है जिसका नाम क्या है? ब्रावो, या फिर ब्रावो विच एक्चुअली स्टैंड्स फॉर ब्रावो रोबोट. ठीक है, काम क्या करेगा? ये पैकेजिंग का काम करने में ये सबसे माहिर है, या फिर आपका पैकेजिंग के थ्रू फिनिश प्रोडक्ट्स को बनाने में ये रोबोट सबसे माहिर है. नेक्स्ट देखिए, फर्स्ट स्ट्रेचेबल इंटीग्रेटेड सर्किट. इंटीग्रेटेड सर्किट मतलब क्या? जो आपके छोटे छोटे फैब्रिक्स होते हैं, स्मॉल फैब्रिक्स को मिला के बेसिकली एक इंटीग्रेटेड सर्किट बनता है. और इसको डेवलप करने का पर्पस क्या है? बहुत सारे पहली बात तो इसके वजह से हम छोटे फैब्रिक्स को बना पाएंगे. एंड द सेकेंड थिंग इज विच आर डिजॉल्व्ड इन सॉल्यूशन. तो इसके वजह से क्या हो जाएगा? अगर कभी सॉल्यूशन के अंदर जाता है तो आपका ये फोल्ड हो सकता है. ये इलेक्ट्रॉनिक बेसिकली फैब्रिक से अगर बना होगा तो फिर ये इट कैन बी इवन फोल्डेड एंड केप्ट इनसाइड योर पॉकेट. तो इसका बेस्ट फायदा ये होगा कि इससे बनने से इसको आप फोल्ड करके अपने पॉकेट के अंदर भी रख सकोगे. नेक्स्ट आप इस इमेज को देखो, इट इज IBM क्यू, यूनिवर्सल क्वांटम कंप्यूटिंग सिस्टम. सो व्हाट इज इट? इट इज IBM क्यू, दैट इज यूनिवर्सल क्वांटम कंप्यूटिंग सिस्टम. और ये क्या है? एक बार हम इसको स्क्रीन पे फोकस करेंगे.
So it is basically the first initiative to build commercially available universal compound computing system for business and science application. तो IBM के through सबसे पहले commercially हम चीजों को बना सकते हैं. So that is why this has been made. Okay, so the last one here is again the most important, जो सबसे ज्यादा important है. It is about the ransomware attack, जो आपका कंप्यूटर सिस्टम को हैक करने का ये जो आपका स्टार्ट हुआ था. सो व्हाट इज द नेम? द नेम ऑफ दिस रैंसमवेयर इज वॉनक्राई. इसके बारे में आप लोग ऑलरेडी जानते हैं. इट इज बेसिकली सम हैकर्स विल हैक इनटू योर सिस्टम एंड दे कैन एक्सेस द फाइल्स इन योर कंप्यूटर. तो इससे क्या हो जाएगा, आप अपने ही कंप्यूटर में तब तक लॉग इन करके अपने फाइल्स को एक्सेस नहीं कर पाओगे जब तक जिन लोगों ने आपके फाइल्स को इन्फेक्ट किया है उनका मुंह बोला अमाउंट या फिर उनका मांगा हुआ रकम आप उन्हें ना दो. सो लेट अस कम टू दी स्लाइड वंस. एक बार हम स्लाइड पे आके देख लेते हैं. दिस इज फ्रॉम द कंप्यूटर एंड रोबोटिक सेक्शन. वर्ल्ड्स फर्स्ट मॉलिक्यूलर रोबोट, दुनिया का सबसे पहला मॉलिक्यूलर रोबोट जो कि किसने बनाया था, यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर ने बनाया था. The next one is, what is the name of world's smallest surgical robot? दुनिया का सबसे छोटा जो कान के अंदर, नाक के अंदर, गले में तक सर्जरी कर सकता है, वैसे रोबोट का नाम क्या है? Versius. World's first hybrid आपका vehicle का नाम क्या है, जो कि आपका पानी में भी चल सकता है, जो आपका समुन्द्र में भी चल सकता है, हवा में चल सकता है, सैंड में चल सकता है, स्टीपी स्लोप्स में चल सकता है, सो उसका नाम क्या है? द नेम इज एरोबोट. और इसमें 10 पैसेंजर और क्रू मेंबर जा सकता है. द नेक्स्ट वन इज, इंडिया का फर्स्ट मेड इन इंडिया इंडस्ट्रियल रोबोट का नाम क्या है? द नेम इज ब्रावो. दैट इज, दैट स्टैंड्स फॉर योर ब्रेवो रोबोट. किसने बनाया? टाटा ग्रुप ऑफ कंपनी ने बनाया. और इसका काम क्या है? जो आपका ह्यूमन वर्कफोर्स है वो तो है ही है, इसके साथ ये भी कंप्लीमेंट करेगा, ये भी वो सारे काम कर सकता है, पैकेजिंग एंड मूविंग का, जो एक ह्यूमन कर सकता है. तो हम ह्यूमन से ना करा के इससे क्यों कराएंगे, जहां ज्यादा सामान उठाना पड़ेगा, जहां डेंजरस सर्कमस्टेंसेस होंगे, या फिर इंसान अगर इसे करेगा तो ज्यादा काम कर, ज्यादा टाइम लगाएगा, तो इंसान को नहीं भेज के हम किसे भेजेंगे, हम इस रोबोट को भेजेंगे. नेक्स्ट इज हैंडलिंग ऑफ रॉ मटेरियल्स टू पैकिंग ऑफ फिनिश प्रोडक्ट्स. तो इसका जो मेन काम है, रॉ मटेरियल्स को किस तरीके से इकट्ठा करके पैकिंग करेगा, फिनिश प्रोडक्ट तैयार करेगा, ये वन सिंगल गो में ये इंडस्ट्रियल रोबोट कर सकता है. लेट अस कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. नाउ जो दूसरा स्लाइड है इसमें आप देख सकते हैं, एक बार हम यहाँ पे दूसरा स्लाइड लेके आएंगे. उसके बाद फर्स्ट स्ट्रेचेबल इंटीग्रेटेड सर्किट. जो सर्किट होता है वो आपका बेसिकली एक बोर्ड की तरह होता है और उसे आपको कैरी करने में डिफिकल्ट होता है, लेकिन अगर वो स्ट्रेचेबल होगा फायदा क्या होगा, आप उसी सर्किट को फोल्ड करो, अपने जेब में डालो और निकल लो, ठीक है, और जब उसका काम करे वापस आप उसे अनफोल्ड करो और आप उस सर्किट का यूज करो. सो स्ट्रेचेबल इंटीग्रेटेड सर्किट बनाने का ये फायदा हो सकता है. नेक्स्ट IBM क्यू क्या है ये? दिस इज एन यूनिवर्सल क्वांटम कंप्यूटिंग सिस्टम. कंप्यूटिंग सिस्टम में ये एक आपका यूनिवर्सल, ज्यादा क्लाउड को एक्सेस कर सकते हो. और जो लास्ट वन है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, दैट इज रैंसमवेयर साइबर अटैक. और इसने किसे इफेक्ट किया है? 150 से ज्यादा कंट्रीज को इसने इफेक्ट किया है. और जो नाम है वो नाम क्या है? वॉनक्राई इज द नेम. ठीक है, तो यहां तक हो गया कंप्यूटर सेक्शन. अब एक बार हम देख लेते हैं जियोलॉजी सेक्शन को, सिर्फ हेडलाइंस जल्दी से, क्योंकि वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, और फिर न्यू स्पीसीज जो डिस्कवर हुआ है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा. सो एक बार जियोलॉजी सेक्शन में हम फोकस करेंगे. 8 कॉन्टिनेंट ज़ियालेंडिया डिस्कवर्ड. तो 8 कॉन्टिनेंट, एक नया कॉन्टिनेंट डिस्कवर हुआ है जिसका नाम क्या है? ज़ियालेंडिया. एक बार हम अगर मैप में फोकस कर सके तो आप इस मैप में देख सकते हो कि साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशियन के पास ये आपका बना हुआ है. दैट इज, ये बेसिकली 94% तो ये अंडर वाटर है, बट स्टिल इट इज इम्पॉर्टेंट सिंस इट इज अ न्यू कॉन्टिनेंट. तो
एट प्रेजेंट जैसे कि समुद्र का लेवल राइज हो रहा है, तो उसके साथ ही समुद्र के लेवल के राइज होने के साथ ही क्या है, ये आपका सबमर्ज हो चुका है 94% अंडर वाटर, और इसका नाम क्या है, जियालेंडिया. सो जियालेंडिया इज द नेम. सो एज यू कैन सी ये है आपका जियालेंडिया कॉन्टिनेंट, ठीक है. और आप इधर देखिए जियालेंडिया कॉन्टिनेंट जो है ये ज़्यादातर तो वैसे ही आपका सबमर्ज हो चुका है, एंड इट इज़ साउथ वेस्ट पैसिफिक बेसिन में ये आपका स्थित है. तो आपका आसपास अगर आप मैप में इसको लोकेट करना चाहते हो तो आप न्यूजीलैंड वाले पार्ट में आसपास देखना, आपको ये दिखाई देगा. वैसे तो नाम नहीं दिखाई देगा क्योंकि अभी नई न्यूली डिस्कवर्ड है, बट स्टिल. नेक्स्ट इज लॉस्ट कॉन्टिनेंट फाउंड अंडर द आइलैंड ऑफ मॉरिशियस. मॉरिशियस के आइलैंड के अंदर एक नया लॉस्ट कॉन्टिनेंट हमने फाइंड आउट किया है, तो इसका नाम क्या है, इसका नाम है मॉरिशिया. मॉरिशिया और कहाँ ये लॉस्ट है, ये लॉस्ट कॉन्टिनेंट मॉरिशिया कहाँ है, अंडर इंडियन ओशन. सो यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दैट लॉस्ट कॉन्टिनेंट, लॉस्ट कॉन्टिनेंट मॉरिशिया अंडर इंडियन ओशन. नाउ लेट अस लुक एट द नेक्स्ट वन, दैट इज द लार्जेस्ट आइसबर्ग ब्रोक ऑफ फ्रॉम एंटार्क्टिकास लार्सन सी. तो वहाँ पे जो आइसबर्ग है, जो सबसे ज़्यादा बड़ा, जो सबसे बिगेस्ट लार्जेस्ट आइसबर्ग है विच वेट्स मोर देन ट्रिलियन टन्स, वो आपका आइसबर्ग टूट के अलग हो गया है. कहाँ से, एंटार्क्टिकास लार्सन सी आइस शेल से टूट के अलग हो गया है. सो दीस वेयर इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द जियोलॉजी सेक्शन. तो एक बार हम आएंगे स्लाइड पे और देखेंगे जियोलॉजी सेक्शन से कौन से तीन बातें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. नंबर वन, हमने अब हमको पता है कि अब तक 7 कॉन्टिनेंट्स है, तो ये एक आठवां कॉन्टिनेंट है, द 8th कॉन्टिनेंट, दैट इज जियालेंडिया हैज बीन डिस्कवर्ड. कहाँ पे, आप न्यूजीलैंड के आसपास देखो, आपको वहाँ पे दिखाई देगा. बेसिकली दिस इज ऑन साउथ वेस्ट पैसिफिक बेसिन. नेक्स्ट आप देखो लॉस्ट कॉन्टिनेंट, मेडागास्कर टाइम से ही आपका ये बेसिकली लॉस्ट कॉन्टिनेंट है जो कि अंडर वाटर मिला है. इट हैज़ बीन फाउंड कहाँ पे, इंडियन ओशन के अंदर, एंड द नेम इज योर मॉरिशियस का पार्ट, आप इसको बोल सकते हो द नेम इज योर मॉरिशिया. व्हाट इज द नेम, मॉरिशिया, एंड इट हैज़ बीन फाउंड अंडर द आइलैंड ऑफ मॉरिशियस. मॉरिशियस के नीचे मॉरिशिया. नेक्स्ट इज लार्जेस्ट जो आइसबर्ग है वो टूट के अलग हो गया है. कहाँ से अलग हो गया है टूट के, एंटार्क्टिकास लार्सन सी. अभी जो पहला था वो था कि 94% समुंदर के नीचे डूब चुका है, और जो यहाँ पे लार्जेस्ट आइसबर्ग टूटने के बारे में बताया गया है, आइसबर्ग टूट के पानी बनेगा, फिर से जो ओशन का लेवल है वो ऊपर राइज होगा, ठीक है. सो दिस ब्रिंग्स अस टू द लास्ट सेक्शन, दैट इज न्यू स्पीसीज डिस्कवर्ड. नए स्पीसीज क्या क्या डिस्कवर हुआ है 2017 के अंदर, एक बार इसे हम जल्दी से देख लेते हैं. नंबर वन दैट यू कैन सी इन दिस इमेज, आप इस इमेज पे जैसा कि देख सकते हो, नंबर वन, सो दिस हैज दिस इज बेसिकली द कैरी फॉरवर्ड पार्ट. ये आप लॉर्सन जो आपका टूट के अलग हुआ है, दिस यहाँ से ये टूट के ये आपका अलग हुआ है, ठीक है. तो ये आपका आइसबर्ग का ही आपका इमेज है, ठीक है. तो उसके बाद अब हम न्यू स्पीसीज डिस्कवर्ड के बारे में बात करते हैं, लेकिन एक यहाँ पे और रह गया था, उसको पहले देख लेते. इंडिया होस्ट टू वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट फॉसिल. दुनिया का सबसे पुराना जो फॉसिल है, ठीक है, आप इस इमेज को देखो, ये जो दुनिया का सबसे पुराना फॉसिल है ये इंडिया के अंदर मिला है. और ये किसका फॉसिल है, ये रेड कलर का है, तो ये रेड एल्गे का फॉसिल है, ये रेड एल्गे का फॉसिल है, और ये 1.2 बिलियन ईयर्स ओल्ड है. तो ये एक आपका चीज़ रह गया था पिछले वाले से, तो उसको हमने यहाँ पे देख लिया. अब हम देखते हैं न्यू स्पीसीज डिस्कवर्ड को, ठीक है. अब हम न्यू स्पीसीज डिस्कवर्ड को देखते हैं. वर्ल्ड्स फर्स्ट फ्लोरोसेंट फ्रॉग. फ्लोरोसेंट कलर के जो चीज़ें होते हैं वो रात में चमकते हैं, और अब ये क्या है, ये एक फ्रॉग है जो कि फ्लोरोसेंट है, मतलब इसको भी आप रात में देख पाओगे, ठीक है. क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें आपका कुछ पिगमेंट्स होते हैं इस तरीके से, और आप देख सकते हो ये पोलका डॉट ग्रीन में ब्लैक ब्लैक कलर का इसमें क्या बना हुआ है, पोलका डॉट बना हुआ है, ठीक है. बाकी आपका बाकी फ्रॉग्स कैसे होते हैं, वो ब्राउन ब्राउन से दिखते हैं या फिर वो डल होते हैं, ठीक है. लेकिन ये कैसा है, ये आपका
फ्लोरोसेंट फ्लॉग है और रात में ये कुछ इस तरीके से दिखेगा. डे लाइट में ये डल ही दिखेगा और ब्राउन ग्रीन कलर का इसका स्किन दिखेगा विथ रेड डॉट्स, बट यूवी लाइट में ये ब्राइट फ्लोरोसेंट ग्रीन, जिस कलर का आपको अभी दिख रहा है, उस कलर से चमकने लगेगा. नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, न्यू फ्रॉग स्पीसीज हैव बीन डिस्कवर्ड. ये भी आपका एक मेंढक ही है, जैसे पहला वाला भी मेंढक था, ये भी एक मेंढक ही है, लेकिन ये थोड़ा अलग है. आप देखिए इसके फेस को देखिए, इसका फेस किस तरीके का दिखता है. सो इट द फेस लुक्स लाइक अ पिग. तो ये एक फ्रॉग ही है, मेंढक ही है, लेकिन इसका मुंह पिग की तरह दिखता है. तो ये एक इंडियन साइंटिस्ट, CSIR जो कि इस मैगजीन को भी पब्लिश करता है, वहाँ से एक इंडियन साइंटिस्ट ने ही इसको डिस्कवर किया है, जिनका नाम क्या है, नाम है भूपति, एन भूपति, ठीक है. और इस स्पीसीज का, इस फ्रॉग का नाम क्या है, नासिका बेट्रिकस भूपति. तो जो भूपति साइंटिस्ट है जिन्होंने इसे डिस्कवर किया है, उनके नाम के पीछे इस फ्रॉग का भी नाम रखा गया है, दैट इज नासिका बेट्रिकस भूपति, ठीक है. ओके तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अर्थवॉर्म के स्पीसीज को डिस्कवर किया गया है. अर्थवॉर्म जो कि सॉइल में होने से, सॉइल में भी एज अ नेचुरल मिट्टी को खोदने का काम वो करता है. सो दिस इज अ न्यू स्पीसीज ऑफ अर्थवॉर्म डेवलप्ड. दो नए स्पीसीज डेवलप किया गया है. कहाँ पे, वेस्टर्न घाट. वेस्टर्न घाट हमें पता है कि बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट है, तो वहाँ पे नई डिस्कवरीज ज़्यादातर होती रहती है. ओके अब नाम क्या है इन स्पीसीज का, द्रविडा पॉलीडाइवर्केलाटा और द्रविडा थॉमाइस. तो ये आपका दो नाम है और इनके पास बाकी अर्थवर्म वाले फीसीज है. सो दीज हैव बीन डिस्कवर्ड इन योर वेस्टर्न घाट्स. नेक्स्ट देखिए यहाँ पे साइकस का स्पीसीज डिस्कवर हुआ है, टू न्यू स्पीसीज ऑफ साइकस. सो कहाँ पे डिस्कवर हुआ है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स पे ये दो नए स्पीसीज डिस्कवर हुआ है, जिनका नाम क्या है, साइकस शेने एंड साइकस धर्मराजी. सो साइकस शेमे या फिर दूसरा स्पीसीज जो है साइकस धर्मराजी, दीज आर द न्यू स्पीसीज. और नाम ऑब्वियसली किसके पीछे रखा जाएगा, डिस्कवरर, जिसने डिस्कवर किया है उसके पीछे रखा जाएगा. और साइंटिस्ट का नाम क्या है, प्रेमजी सिंह चना एंड धर्मराज एस मिश्रा. तो उनके नाम के पीछे इन नामों को रखा गया है. एक बार हम स्लाइड पे आएंगे जहाँ कंपाइल किया हुआ है सारे न्यू स्पीसीज. सो लेट अस कम टू द न्यू स्पीसीज स्लाइड वंस. एंड एज यू कैन सी, फ्लोरोसेंट फ्रॉग डिस्कवर हुआ है जो डे लाइट में डल ब्राउन एंड रेड कलर का दिखता है और फ्लोरोसेंट लाइट में वो ब्लैक पोलका डॉट्स और ब्राइट ग्रीन कलर से वो फ्रॉग चमकता है. नेक्स्ट, एन भूपति ने डिस्कवर किया है एक न्यू फ्रॉग का स्पीसीज, जिसका जो फेस है, द फेस अपीयर्स लाइक अ पिग एंड द रेस्ट इज अ फ्रॉग. तो न्यू स्पीसीज ऑफ फ्रॉग मिला है, टू न्यू अर्थवॉर्म स्पीसीज मिला है एंड टू न्यू साइकस स्पीसीज मिला है. द नेम मे बी आस्क्ड इन योर एग्जामिनेशन. द मोस्ट इंपॉर्टेंट टू, जो पहला दो आपको दिख रहा है, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा. सो लेट अस कम टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज योर टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग. एंड एज यू कैन सी यहाँ पे सिर्फ दो बातें हैं, एक रशिया ने लॉन्च किया है ममोथ आइस ब्रेकर शिप. तो एक ही क्वेश्चन यहाँ से आपको मिल सकता है कि ममोथ आइस ब्रेकर शिप किसने लॉन्च किया. तो आप ये याद रखिए, रशिया ने लॉन्च किया. नाम क्या है, सिबीर. शिप का नाम क्या है, सिबीर, ठीक है. ओके और साथ ही साथ ये प्लान कर रहा है कि हो सकता है ये एक और ऐसे शिप को, आइस ब्रेकर शिप को बनाएं और उसका नाम क्या होगा, द लीडर उसका नाम होगा. नेक्स्ट आप देखिए, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट. तो नेक्स्ट जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, दिस इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट, जो आप इस इमेज पे देख पा रहे हैं. और इसका वेट कितना है, 227 माइक्रो टन्स, इसका मेट्रिक टन्स, 227 मेट्रिक टन्स इसका वेट है और ये दुनिया का सबसे लार्जेस्ट है, ठीक है. तो काम क्या होगा, इट इज़ डिज़ाइन टू एक्ट एज अ मोबाइल लॉन्च पैड टू कैरी रॉकेट्स इनटू लो अर्थ ऑर्बिट. तो आप यहाँ से रॉकेट लॉन्च कर सकते हो, तो उन सब के लिए भी ये काम आएगा.
नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए, वर्ल्ड्स बिगेस्ट पावरफुल एक्स रे लेजर गन अनविल. अभी हमने एक और देखा था लेजर गन के बारे में, और वो भी आपका जर्मनी से था और ये भी आपका जर्मनी से है. और इसका नाम क्या है? एक्स रे फ्री इलेक्ट्रॉन लेजर. सो वॉट इज द नेम ऑफ वर्ल्ड्स बिगेस्ट एंड पावरफुल एक्स रे लेजर गन? तो नाम क्या हो जाएगा? एक्स रे फ्री इलेक्ट्रॉन लेजर. नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, सोहम. सोहम क्या है? इट इज इंडिजिनियसली डेवलप्ड लो कॉस्ट हियरिंग डिवाइस फॉर न्यूबॉर्न्स. जो नए बच्चे होते हैं उनको कभी कभी सुनाई नहीं देता है, तो उनके लिए ये एक कम पैसे में आने वाला लो कॉस्ट सुनाई देने वाला डिवाइस है. दैट इज बेसिकली फॉर योर न्यूबॉर्न बच्चे. ठीक है, सो यू हैव टू रिमेम्बर द नेम सोहम. ठीक है, ओके. सो आगे आप नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं, साइंटिस्ट टर्न ऑन द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आर्टिफिशियल सन इन जर्मनी. तो जिस तरीके से सूरज से बहुत ज़्यादा रोशनी मिलता है, सनलाइट मिलता है, उसी तरीके से यहाँ पे भी बहुत से लैम्प्स को आप इमेज में देख सकते हो. बहुत से लैम्प्स को इस तरीके से रखा गया हुआ है कि उतना ही रोशनी ये लगभग दे सके जितना कि आपका सनलाइट देता है. और इसका नाम क्या है? एस यू एन सनलाइट होता है ना, इसका नाम है एस वाई एन वाला सनलाइट. ठीक है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आर्टिफिशियल सन अगेन डिस्कवर्ड बाय जर्मनी एंड द नेम इज एस वाई एन वाला सनलाइट. ठीक है, और किससे बनाया गया है? ये बेसिकली बहुत सारे स्पॉटलाइट्स को इकट्ठा करके आपका इसको बनाया गया है, एंड जेनॉन शॉर्ट आर्क लैंप आप इन लाइट्स को कह सकते हो. तो जेनॉन तो आपको यूज करना ही पड़ेगा. ओके, सो इसके साथ हमने डिस्कस किया टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग सेक्शन के इम्पॉर्टेंट हेडलाइंस को. तो एक बार हम स्लाइड में आ जाएंगे जहां हमने टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग पार्ट को कंपाइल किया है. तो रशिया ने लॉन्च किया है मेमोथ आइस ब्रेकर शिप, और उसका नाम क्या था? उसका नाम था सिबीर. सिबीर जो कि बर्फ का परत जम जाता है, तो आने जाने का रास्ता कुछ बचेगा नहीं, सब आपका जम जाएगा. लेकिन इस आइस ब्रेकर शिप से आप बर्फ को तोड़ो और आप अपना रास्ता बना लो. तो ये एक और ऐसा ही शिप बनाने वाला है जिसका नाम क्या है? द लीडर. नेक्स्ट इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट. दुनिया का सबसे लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट बनाया गया है, और यहां से हम रॉकेट लॉन्चिंग तक के काम को कर सकते हैं. नेक्स्ट, वर्ल्ड्स बिगेस्ट एंड पावरफुल एक्स रे लेजर गन को अनवेल किया गया है. किसने बनाया है? वापस से जर्मनी ने बनाया है. एंड वॉट इज द नेम? द नेम इज एक्स रे फ्री इलेक्ट्रॉन लेजर, दैट इज एक्स एफ ई एल. नेक्स्ट आप देखिए, जिन बच्चों को सुनाई नहीं देता है उन्हें लो कॉस्ट हियरिंग डिवाइस देने का एक नया इनिशिएटिव है जिसका नाम क्या है? सोहम. एंड देन साइंटिस्ट ने सनलाइट, जिस तरीके से सन से सनलाइट निकलता है, उसी तरीके से आर्टिफिशियल सन डिस्कवर किया है जर्मनी में. और बस आपको इतना याद रखना है कि एस यू एन सनलाइट होता है, ये एस वाई एन वाला सनलाइट है. ठीक है गाइस, नाउ लेट अस कम टू द लास्ट सेक्शन, दैट इज द एनवायरमेंट सेक्शन. एंड एनवायरमेंट सेक्शन में आप देख सकते हैं फंगस दैट कैन फीड ऑन प्लास्टिक. ऐसे फंगस जिसका नाम क्या है? एस्परगिलस ट्यूबिनजेंसिस. और ये जो फंगस है ये प्लास्टिक को खा सकता है. पाकिस्तान में बेसिकली ये पाया जाता है, पाकिस्तान के मिट्टी में. तो कितनी अच्छी बात है, अगर ये प्लास्टिक को खा जाएगा तो प्लास्टिक वेस्ट एज सच आगे शायद से बने ना, क्योंकि ये प्लास्टिक को खा सकता है. ओके, नाउ दिस वॉज द इम्पॉर्टेंट थिंग फ्रॉम द एनवायरमेंट सेक्शन. सो वो कौन सा फंगस है जो प्लास्टिक खा सकता है? उसके बाद लास्ट ये ऑर्बिचरी सेक्शन है, इसका मतलब किन लोगों का, किन इंपॉर्टेंट फेमस पर्सनैलिटीज का 2017 के अंदर डेथ हो गया है. प्रोफेसर यू आर राव, हु इज नोन एज इंडिया सेटेलाइट मैन. तो अब अगर आपको किसी एग्जाम में ये मिलता है हु इज नोन एज इंडिया सेटेलाइट मैन, देन रिमेंबर द नेम, ही इज प्रोफेसर यू आर राव. नेक्स्ट आप देखिए, आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न बायोलॉजी इन इंडिया, नाम क्या है? प्रोफेसर पी एम भार्गवा. प्रोफेसर पी एम भार्गवा, आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न बायोलॉजी इन इंडिया. नेक्स्ट, द पर्सन हु पॉपुलराइज्ड साइंस एजुकेशन इन इंडिया, ही हैज ऑल्सो पास्ड अवे इन जुलाई 2017 एंड हिज नेम इज प्रोफेसर यश पाल. नेक्स्ट इज अ रिनॉन्ड फिजिसिस्ट एंड हिज नेम इज सी वी विश्वेश्वरा.
और ये चारों ऑर्बिचुरी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है. क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, फॉर एग्जाम्पल प्रोफेसर यशपाल हु हैज रिसेंटली पास्ड अवे बिलोंग्स टू द फील्ड ऑफ, आपका आंसर क्या हो जाएगा, साइंस. उनका हाथ किस में था, साइंस को इंडियन एजुकेशन में ज्यादा से ज्यादा पॉपुलराइज करने में. सो लेट अस कम टू द लास्ट स्लाइड ऑफ दिस सेक्शन ऑफ द साइंस रिपोर्टर एनालिसिस. और इसमें जो पहला आप देख सकते हैं, इट इज अबाउट द एनवायरमेंट सेक्शन. एक ऐसा फंगस मिला है जो प्लास्टिक खाता हो. प्लास्टिक बहुत ज्यादा डिबेटेड है कि ये धरती में कैसे मिलेगा, बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल वाला जो वेस्ट है, लेकिन ये फंगस क्या करेगा, प्लास्टिक को खा जाएगा और पाकिस्तान के सॉइल में इसे पाया गया है. देन द लास्ट थिंग जो आपको आर्बिट्रेरी सेक्शन से पूछा जाता है कि ये एक्स वाई जेड पर्सन कौन से फील्ड से एसोसिएटेड है, देन रिमेंबर प्रोफेसर यू आर राव इंडिया सेटेलाइट मैन, प्रोफेसर पी एम भार्गवा आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न बायोलॉजी इन इंडिया, यशपाल इज द पर्सन हु पॉपुलराइज साइंस एजुकेशन इन इंडिया, एंड सी वी विश्वेश्वराया विश्वेश्वरा ही इज अ रिनोन्ड फिजिसिस्ट. एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू रिमाइंड यू दैट वी स्टार्टेड इन पार्ट वन विथ अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन हु इज नोन एज द फादर ऑफ डी एन ए फिंगर प्रिंटिंग इन इंडिया, एंड हिज नेम इज, एज यू कैन सी दिस इज द फर्स्ट पेज, डॉक्टर लालजी सिंह. सो वी स्टार्टेड विथ डॉक्टर लालजी सिंह, दिस इज हिज इमेज, एंड वी आर एंडिंग ऑन इन द ऑर्बिट्रेरी सेक्शन. सो गाइज, दिस वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एनालिसिस ऑफ द साइंस रिपोर्टर इन टू पार्ट्स, पार्ट वन एंड पार्ट टू. एंड इन दिस पार्ट वी हैव कंटिन्यूड एवरीथिंग एल्स दैट वॉज नॉट डन इन पार्ट वन. सो आई होप यू एन्जॉयड दिस सेशन ऑफ साइंस रिपोर्टर. इफ यू डिड लाइक दिस सेशन, देन प्लीज गिव इट अ बिग फैट थम्स अप. थैंक यू. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Adda 247. Bell icon dabaiye, Adda 247 ki sari notifications paiye. Adda 247, government job in your pocket.